अच्छा बच्चों, पिछले वीडियो कक्षा में हमने पढ़ा था कि सोहनलाल द्विवेदी से रचित प्रकृति का संदेश पद्य प्रकृति का संदेश किसने लिखा है? याद करो, किसने? हाँ, सोहनलाल द्विवेदी ने। सोहनलाल द्विवेदी ने लिखा था। पिछले वीडियो कक्षा में हमने देखा था, पिछले वीडियो कक्षा में हमने पढ़ा था सोहनलाल द्विवेदी कौन है, उनका परिचय और आपके इस पद्य में आने वाले शब्दों का अर्थ, और उसके बाद पहले जो स्टांजा था उसके बारे में, यानी पहला चरण था उसके बारे में भी हमने देख लिया था, उसका भावार्थ भी हमने समझा था। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे दूसरी चरण की ओर। आपके किताब में दूसरा चरण, पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, पृथ्वी कहती धैर्य न पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितना ही हो सिर पर भार, कितना ही हो सिर पर भार, सिर पर भार। नभ कहता है फैला इतना, नभ कहता है फैलो इतना, फैलो इतना, ढक लो तुम, ढक लो तुम सारा संसार, ये आपके किताब में रहने वाले दूसरा चरण है। ठीक है, इसमें आने वाले शब्दों का अर्थ हम देखेंगे। ठीक है, पहला पृथ्वी, पृथ्वी का इसका अर्थ मैं बताई थी आपको, याद करेंगे कोई? ठीक है, याद करो, जमीन। पृथ्वी का अर्थ है जमीन, यानी धरती। धरती के लिए अनेक नाम है, इसे अंग्रेजी में हम कहेंगे अर्थ। दूसरा धैर्य, धैर्य, धैर्यनी धीरज, अंग्रेजी में हम बोलेंगे पेशेंस। तीसरा सिर, सिर इसका अर्थ है, सिर इसका अर्थ है शीश, शीश यानी हेड।
भार। भार इसका अर्थ है वजन। नभ। नभ का अर्थ है आकाश। आकाश या गगन। फैला। फैला इसका अर्थ है प्रसार होना। ढक। ढक का अर्थ है पास रखना। पास रखना। संसार। संसार इसका अर्थ है दुनिया, विश्व। विश्व। ठीक है बच्चों, अब हमें इस पद्य को हम देखेंगे। पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितना ही हो सिर पर भार। नभ कहता है फैलो इतना, ढक लो तुम सारा संसार। ठीक है बच्चों, इस चरण में आने वाले शब्दों का अर्थ इस तरफ है। देखिए, पृथ्वी जमीन यानी धरती, लैंड हम कहेंगे अंग्रेजी में। धैर्य धीरज, हिम्मत। सिर शीश, हेड। भार वजन। नभ आकाश और गगन, आकाश के कई सारे नाम हैं। फैला यानी प्रसार होना। ढक पास रखना। संसार इसका अर्थ है दुनिया अथवा विश्व। ठीक है बच्चों, अब हम बढ़ेंगे इस चरण के विवरण की ओर। पृथ्वी कहते धैर्य न छोड़ो, इसका अर्थ है पृथ्वी, इस सारा पृथ्वी, इस जो प्रपंच है आप देखे हैं कितना भार अपने सिर पर ले रखा है, कितना भार है उसके सिर पर। ಆ ಒಂದು ಭಾರವನ್ನು ಎಷ್ಟು ಒಂದು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ನಿಂತಿದೆ ಆ ಒಂದು ಪೃಥ್ವಿ। ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಕಿतना ही हो सिर पर भार,